Hello people, namaste and welcome to that 90s Kid podcast. I'm your host Sofyan and we have a special guest with us for this episode. Singer from the band DHUN. He has done a 6-year course in Indian classical music, vocals, and grade 7 Western music theory from Trinity College of Music, London, and grade 5 Western vocals from Rock School of Music. Please welcome Pawan Sharma, ladies and gentlemen. Pawan ji, welcome to the podcast. How are you? Thank you. I'm very good. How are you, Sofyan? Very good. Pawan ji, you also used to teach piano and keyboard? Yes. I'm taking music classes. Okay. And you usually do live performances, right? If I'm not wrong. Okay. Yeah. So with my band, duo, trio, jaisa bhi hota hai, hum log perform karte hain. Alright, so what is your experience in live performances? Matlab, if you talk about music videos versus live performances, it's zyada hota hai. Matlab, in audience interaction, kis mein aapko zyada feel hota hai? Mujhe to live mein zyada feel hota hai. Music videos se on the spot pata nahi chalta ki kya response aa raha hai. Kai baar log comments kaise bhi dalte hain, theek se sunke nahi dalte. Kai baar like dislike kar dete hain uske behalf mein. But live mein aapko samne samne dikh jata hai ki kya response de rahe hain public. Right. So, like in my podcast, what I do is usually I talk about everything 90s, right? So, okay. Aapka favorite artist kaun hai 90s era mein se? 90s mein maine music to Bollywood mein bahut zyada 90s mein suna hai and matlab ab 90s ka dikh raha hai sabse pehle Naveen Sharma ji ka naam aata hai. Bilkul. Theek hai, unka starting 1990 ka Aashiqui se hua tha, wo जो है मतलब 90 का जो स्टार्ट हुआ था आशिकी मूवी से हुआ था तो वो सारे गाने इसके अलावा आगे भी उनका म्यूजिक है इसके बाद अनु मलिक जी जतिन ललित जी इनका म्यूजिक मुझे काफी पसंद रहा साथ साथ इनके साथ साथ जो डेवलप हो रहे थे उसका मतलब ए आर रहमान जी उन्होंने बिल्कुल एक नया चेंज ला दिया म्यूजिक इंडस्ट्री में उनके गाने तो मैंने जब उनके गाने हिंदी में डब भी नहीं हुए थे तमिल में मैं काफी सुना करता था मुझे तमिल बिल्कुल नहीं आती लेकिन उनको म्यूजिक इतना अच्छा होता था उनको सुन सुन के मतलब काफी अच्छा लगता था उनका देखने में एंड आई रिमेम्बर जब आशिकी आई थी जब आशिकी रिलीज हुई थी मतलब मैं बहुत कर रहा उस टाइम एंड कुमार शानू जी बिकेम अ लेजेंड इन प्लेबैक सिंगिंग आफ्टर दैट राइट और ठीक लाइक जहां तक मुझे याद है आशिकी के रिलीज के बाद जब नदीम शर्मन जी स्टार्टेड एज अ पेयर एंड दे यू नो स्टार्टेड गिविंग आउट म्यूजिक इन बॉलीवुड इंडस्ट्री इंडियन फोक म्यूजिक भी धीरे धीरे यू नो इट स्टार्टेड इंडियन पॉप म्यूजिक जो है वो 90s मैंने रिकॉग्नाइज करना शुरू करा था राइट लाइक उस समय अलीशा चिनाई एंड लकी अली ये थोड़ा आया था म्यूजिक 97 में तो यूफोरिया धूम मचा दिया था उन्होंने मतलब बहुत अच्छा लगा था उनका म्यूजिक मुझे तो उनको देख के हम लोगों ने फिर बाद में जाके बैंड भी बनाया तो The music director behind, you know, Daler Mendi and Baba Sehgal, Jawab Pandit Marvital ji, okay? I have met him personally, right? Oh, great. So, matlab, in artists ki jo mass appeal thi 90s mein, okay? I personally feel ki aajkal ke jo artists hain, unka wo utna, you know, connection nahi hai audience ke saath, jitna us time hua karta tha. Matlab, ye mera personal opinion hai, aapko kya lagta hai uske baare mein? Live mein, dekhiye, ek to आजकल जो ऑडियंस सुन रही है वो आर्टिस्ट नहीं सुन रही आजकल ऑडियंस सॉन्ग सुन रही है मतलब आज मैंने कोई बॉलीवुड गाना हिट है मैं वो गा रहा हूँ उनको मतलब नहीं वन सुफियान गा रहा है वो गाना अच्छा सुनाई दे रहा है वो ताली बजा रहा है उसको एंड इंटरेक्शन की बात है कि एक बहुत कॉमन सा हो गया है इंटरेक्शन करना भी आजकल लोग मतलब एक दूसरे को कॉपी ही कर लेते हैं पूरा पूरा गाना कॉपी कर लेते हैं इंटरेक्शन करने का तरीका भी कॉपी कर लेते हैं तो दो तीन तरीकों से ऑडियंस को कई बार इंप्रेस कर लेते हैं कई बार नहीं कर पाते हैं बट Most people enjoy the music only. उन्हें आर्टिस्ट से कई बार फर्क नहीं पड़ता कोई भी बैंड कोई भी किसी भी नाम का बैंड आप आके इतने 1000 बैंड ले लो उनकी सेटलिस्ट तक सेम है एक ही गाने से शुरू करते हैं जो वही गाने उसमें चलते हैं देन ढोल वाले गाने वो डाल के डांस करा के शो खत्म करते हैं मेन यही है कि शो अच्छा चला जाता है तो ऑडियंस को वाकई में फर्क नहीं पड़ता कौन आर्टिस्ट है ये मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो जो आजकल बहुत ज्यादा बैंड चल रहे हैं अच्छा फेमस आर्टिस्ट की तो बात ही अलग है उनके जैसे अगर आज के डेट में कोई बैंड परफॉर्म करता है इंडियन ओशन है यूफोरिया है परफॉर्म करते हैं तो लोग वहां जाते पता है ये आर्टिस्ट कौन है गाना सीधा गाना क्लिक करता है उनका जैसे यूफोरिया का मायरी इंडियन ओशन का बंदे तो वो गाने तो वो पहले होता है कि ये आर्टिस्ट आ रहा है तो वहां पे आर्टिस्ट को अलग अच्छा रिस्पॉन्स बहुत अच्छा मिलता है
तो अब आज के म्यूजिक पे आ जाते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे आर्टिस्ट मतलब डिजिटल प्लेटफॉर्म्स का एक तो बहुत ज्यादा इम्पैक्ट रहा है म्यूजिक ग्रोथ के ऊपर, ठीक है। बट मुझे ऐसा लगता है कि अब हमने जो इनोवेशन था इंडियन म्यूजिक का वो हमने कहीं ना कहीं खत्म कर दिया है। मतलब आज के गाने अगर मैं सुनता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि वो पुराने गानों को ही मतलब लिरिक्स उठा के और उस पर नई बीट चिपका के एंड म्यूजिक डायरेक्टर्स आर ट्राइंग टू यू नो टेल द सॉन्ग रादर देन डूइंग सम इनोवेशन बिहाइंड इट। मतलब एआर रहमान साहब के गाने अगर आप सुनते हैं उसमें इनोवेशन अलग पता चलता है। मतलब बिल्कुल फ्रेश म्यूजिक था उस टाइम का, 90's का बिल्कुल फ्रेश म्यूजिक। और मतलब आज के जमाने में भी अगर एआर रहमान साहब किसी फिल्म को साइन करते हैं या किसी आर्टिस्ट के साथ कोलैबोरेशन करते हैं तो यू कैन सी कि उस गाने के पीछे कितनी यू नो कितना टाइम स्पेंड किया गया उस गाने के पीछे या कितनी मेहनत लगाई गई। तो आपको ऐसा फील नहीं होता कि क्या चल रहा है आजकल, और मतलब आज हम सिर्फ क्लिक्स और लाइक के पीछे भाग रहे हैं या फिर हम ऑडियंस के साथ कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं? आजकल कोशिश तो यही रहती है कि मतलब जल्दी हिट होना चाहते हैं, जल्दी गाना ऐसा बने कि एकदम क्लिक करे और हिट हो जाए वो गाना, और जल्दी वो उतर ही जाता दिमाग से, ज्यादा लंबे समय तक रहता नहीं है। एंड म्यूजिक के प्रोडक्शन में ये है कि जो काम पहले रहमान साहब, लक्ष्मीकांत प्यारे लाल साहब ये सब जो कर गए हैं उन्हीं के आज की डेट में वो सब लूप्स वगैरह यूज होके नया म्यूजिक बन रहा है, मतलब नया प्रोडक्शन हो रहा है म्यूजिक में। तो फ्रेश म्यूजिक फ्रेशनेस इसमें थोड़ी सी कम होती है अपने। म्यूजिक एक्चुअली एक बार बनता है बस वही एक बार रोटेट होता जाता है। मैं तो हर हफ्ते मतलब एक ना एक रीमिक्स जरूर सुन ही लेता हूँ, कोई ना कोई गाने का आई रहता है। दूसरा मुझे कहीं ना कहीं ऐसा भी लगता है कि जिस हिसाब से इंडियन पॉप इंडस्ट्री का राइज हुआ था 90's उसके फॉल का कहीं ना कहीं जिम्मेदार यू नो इंडियन ऑडियंस का एक्सपोजर टुवर्ड्स इंटरनेशनल म्यूजिक भी रहा है, क्योंकि पहले हमारे पास उतना एक्सपोजर नहीं था इंटरनेशनल आर्टिस्ट की तरफ। तो आपको भी ऐसा फील होता है कि मतलब हमने अपनी रूट छोड़ के हमने इंटरनेशनल आर्टिस्ट को ज्यादा सुनना शुरू कर दिया, इस वजह से भी पॉप इंडस्ट्री का डाउनफॉल रहा, या फिर सिर्फ इस वजह से कि मतलब कुछ बचा नहीं था पॉप इंडस्ट्री का? ये तो एक्चुअल में अभी सब कुछ डिपेंड करता है डिमांड, आज की इंडस्ट्री में ऑडियंस की डिमांड क्या है, वो क्या चाह रहे हैं। तो जैसे जैसे वो कर रहे हैं म्यूजिक डायरेक्ट म्यूजिक प्रोडक्शन उसी डायरेक्शन में जा रहा है, तो क्योंकि लोग यही चाहते हैं कि जो भी म्यूजिक बनाए वो उस समय की जो पब्लिक है उसको अच्छा लगे। आज के डेट में हम कोई पुराना गाना स्टाइल का बनाएंगे तो किसी को अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि उन्होंने अब काफी नया सुन लिया है, तो उनको नए से ही हमें उसको मिलाना है, उसके साथ जल्द करना है, उसके साथ ही चलना है, टाइम के साथ सबको चेंज होना पड़ता ही है। एंड रही बात पॉप म्यूजिक की, तो पॉप म्यूजिक तो अभी इंडिया में तो सबसे ज्यादा बॉलीवुड सबसे ऊपर है। पॉप आर्टिस्ट आज के डेट में, पहले हमने जब बैंड बनाया था हम ये सोचते थे कि हमारा खुद का एल्बम बनेगा ये करेंगे, पर आज के डेट में बैंड बन रहा है वो ये सोच रहे हैं मेरा गाना इस फिल्म में चला जाएगा उसमें चला जाएगा, और जब उस आर्टिस्ट का गाना फिल्म में चला जाता है तब जाके वो आर्टिस्ट हिट हो जाता है। हाँ, तो मैं एक्चुअली उसी चीज पे ना मेन फोकस मेरा यही है कि जिस तरह से देखिए जैसे पॉप इंडस्ट्री ने हमको सोनू निगम दिए, राइट, पॉप इंडस्ट्री से सुनिधि चौहान मिली, राइट, अब हमने वो एसेंस कहीं ना मतलब वो खो गया है वो एसेंस जो पहले था। मतलब पहले ऐसा होता था कि पॉप इंडस्ट्री वॉज कंसिडर्ड टू बी द कॉर्नर स्टोन ऑफ इंडियन म्यूजिक, वहां से आपको एक अच्छा आर्टिस्ट मिल सकता है, और वो स्काउटिंग का काम करते थे म्यूजिक डायरेक्टर्स उस केस। आज की डेट में मुझे कहीं ना कहीं ऐसा फील होता है कि हमने डिजिटल मीडिया को एज अ मीडियम यूज करके और हमारा मेन फोकस सिर्फ इंडियन म्यूजिक मूवीज पे कहीं ना कहीं जाके सेटल हो गया है। देखिये मैं पहले ही बताया था कि हर आर्टिस्ट चाहता है उसका गाना ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे, राइट, एंड पॉप इंडस्ट्री को प्लेटफॉर्म ही नहीं मिल रहा कहीं परफॉर्म करने का। एक टाइम ऐसा था एमटीवी पे सिर्फ म्यूजिक वीडियो आते थे, right. मुझे अच्छी तरह याद है एशियन टीवी करके आता था पहले, एशियन टीवी करके चैनल था, उससे पूरा टाइम जुनून, आर्यन, अलीशा चिनाई, लक्की अली, अली हैदर, उस समय उन सबके वीडियो बैक टू बैक आते रहते थे, और वो 24 घंटे चलता था चैनल, मैं रात को भी पूरा पूरी रात उनको देख के सुनता रहता था। मतलब आज के दिन में ऐसा कोई प्लेटफॉर्म ही नहीं जहाँ पे आप एक पॉप आर्टिस्ट जाके अपनी मतलब प्रेजेंटेशन दे पाए, दे सकता है तो वो यूट्यूब पे दे सकता है, और यूट्यूब पे भी आजकल वही सबसे ज्यादा बॉलीवुड छाया हुआ है। और मतलब आज के आर्टिस्ट की अगर मैं बात करूँ तो जैसे
मैं नाम लेना नहीं चाहता लेकिन लेना पड़ेगा, रफ्तार और बादशाह. मैं ये नहीं कह रहा कि ये लोग मेहनत नहीं करते अपने काम पे, ठीक है, बट कहीं ना कहीं मुझे ऐसा फील होता है कि इनके गाने एक एक टाइम फ्रेम के साथ आते हैं कि आपने मतलब 2 महीने सुन लिया उसके बाद पब्लिक खुद बोर हो जाती है. बोर पब्लिक इसीलिए होती है कि जो खुद ही ज्यादा से ज्यादा सुनती रहती है ना. राइट. अब पब्लिक का सुनने का टेस्ट भी तो अलग ही हो गया है. देखिए आप वो म्यूजिक सुनते थे एंड फॉर एग्जांपल मैं कोई भी दिल से का मैं गाना सुन रहा हूँ मैं मतलब एक साइड ए साइड पूरी सुनता था फिर बी साइड पूरी सुनता था. राइट. तो कैसेट होती थी. तो कैसेट में मुझे अगर अगले अजनबी गाने तक जाना है तो मेरे को वो गाने मैं पूरा सुन के ही जाता था, मैं फास्ट फॉरवर्ड नहीं करता था. Exactly. पर आजकल के एंड फास्ट फॉरवर्ड में ऑब्वियसली कई बार गाना एग्जैक्टली स्टार्ट नहीं होता उस जगह से. आज के डेट में आपको सिर्फ प्ले ही तो करना है एंड एक गाने को सुनने मतलब एक एल्बम को सुनने का उसमें 90 मिनट या 45 मिनट का एक एल्बम आप पूरा सुनते थे. आज के डेट में आप क्या करते हो, आपको सिर्फ एक ही गाना पसंद आता है उसी को रिपीट मोड पे आप सुनते रहते हो तो बहुत दिमाग से उतर जाते हैं वो, फिर दिमाग से जो उतर जाते इतना आप खुद ही बोर हो जाते हो इतना सुनते हो. फिर जैसे आशिकी का भी आया था, आशिकी 2 का तुम ही हो, मैंने खुद लूप लगा के इतनी बार सुना गाड़ी में अपने, इतना अच्छा लगा वो गाना. फिर एक टाइम ऐसा आया कि यार ठीक है यार गाना बहुत अच्छा है बट कुछ और सुनना है. मतलब मेरे को भी खुद ही लगा कि 2-3 महीने में चेंज कर कुछ और सुनना है, मतलब 2 महीने के अंदर ही दूसरा म्यूजिक चाहिए. ये मेरे साथ ही नहीं हर एक ऑडियंस के साथ है, उनको कुछ ना कुछ अलग चाहिए. जबकि आज के डेट में हम कोई पुराना गाना उठा दें तो अब मतलब एफएम पे चढ़ाओ तो हमारा हाथ वहीं रुक जाता है, ये गाना सुनना है. और कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि कमी म्यूजिक लेबल्स की तरफ से भी रह गई इंडिया में, क्योंकि जैसे जिस इम्पैक्ट के साथ सारेगामा एचएमवी और टी सीरीज ने काम किया था 90's में, वो इम्पैक्ट अब कहीं फील नहीं होता. सारेगामा तो ऑलमोस्ट बंद होने की कगार पे आ गई. टिप्स राइट. और टिप्स भी कहीं ना कहीं जो है अब मूवीज की तरफ ज्यादा इंक्लाइंड हो चुके हैं. तो अगर मैं क्योंकि आज के डेट में आपका कोई फेवरेट आर्टिस्ट हो तो वो कौन होगा? और म्यूजिक डायरेक्शन तो अभी मतलब देखिए अभी वो ये जो गाना पसंद आ जाता है वो इस तरह से पता नहीं ये सब चलता किसने प्रोड्यूस करा है, क्योंकि जैसे प्रीतम के सॉन्ग है एक ही जगह से जैसे चल रहे हैं तो उनके अंदर ही जितने म्यूजिक कंपोजर बैठे होते हैं. मुझे तो बाद में पता चला जैसे विशाल मिश्रा पहले उनके साथ काम करते थे, अरिजीत सिंह ने काम किया, तो हम ये कह नहीं सकते कि म्यूजिक उनकी तरफ क्या है. बट अभी विशाल राजवानी, सलीम सुलेमान, ये सब प्रोडक्शन ये सब प्रोड्यूस उनका म्यूजिक मुझे काफी अच्छा लगता है. और मेरे को ऐसा फील होता है जैसे आज की डेट में जो हमारे पास म्यूजिक डायरेक्टर्स हैं जैसे अमित त्रिवेदी फॉर एन इंस्टेंस, अमित त्रिवेदी जी का जो म्यूजिक है वो बहुत ज्यादा मतलब कहते हैं ना कि जैसे बजाज का स्कूटर होता था इट वॉज मेड फॉर ठीक तरह उसी तरह त्रिवेदी का म्यूजिक है. मतलब किसी भी सेक्टर का इंसान, सोसाइटी के किसी भी पार्ट का इंसान अगर सुनता है तो उसको एक कनेक्शन है ना. हाँ. तो वो मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि वो सारे म्यूजिक डायरेक्टर्स के पास नहीं है, वो या तो गॉड गिफ्टेड होता है या फिर पता नहीं किसी की मेहनत होती है. बट सबकी अपनी अपनी म्यूजिक को लेकर रिसर्च होती है, किसने कैसा म्यूजिक पहले से सुना हुआ है ना. राइट. वो वही उसी चीज को बना हुआ है. तो इट्स लाइक की एनर्जी इट कैन नॉट बी क्रिएटेड नॉट बी डिस्ट्रॉयड बट चेंज होती है कौन सी दूसरी फॉर्म में. मैं बचपन से जैसा म्यूजिक सुनता हूँ मैं वैसा ही कंपोज कर सकता हूँ. राइट. हाँ, किसी का इन्फ्लुएंस लेके मैं करता हूँ तो वो ऑब्वियस सी बात है वो एक इंस्पिरेशन ही हो सकती है, उससे ज्यादा कुछ नहीं. ऐसा नहीं, अमित त्रिवेदी जी ने भी करा है बीच में पॉप जैसा म्यूजिक भी डाला है उन्होंने, फोक भी डाला है, काफी अच्छा उनका भी है बट अभी काफी टाइम से सुनने में नहीं आ रहे हूँ. उनका एक्चुअली काफी सिलेक्टिव है अपने काम को लेकर तो डिपेंड करता है कि अनुराग कश्यप की मूवीज में ज्यादा उनका म्यूजिक सुनने को मिला है. ज्यादातर तो डार्क उनका बड़ा फ्लेवर होता था. तो पवन जी थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग आउट योर टाइम फ्रॉम योर शेड्यूल एंड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस एपिसोड. आई वुड रिक्वेस्ट यू टू क्लोज द एपिसोड विद योर फेवरेट सॉन्ग फ्रॉम 90's, मतलब कोई भी गाना जो आपका फेवरेट रहा हो. बहुत सारे हैं अब सबसे पहले मैं जैसे बात करी थी 90's में जो सबसे पहले जो म्यूजिकल हिट रही थी राइट आशिकी, उसी की मैं 2 लाइनें सुना देता हूँ. बिल्कुल सर, बिल्कुल.
सांसों की जरूरत है जैसे, सांसों की जरूरत है जैसे, जिंदगी के लिए भसनम चाहिए आशिकी के लिए. थैंक यू. Thank you, sir. Thank you so much for being a part of this episode, and I hope to meet you soon. मतलब जैसे ही ये सारी सिचुएशन. Sure, Sufyan. मुझे भी आपसे मिलके बहुत खुशी होगी. And thank you so much for being part of it. Thank you. So, guys, that was it from this episode of That 90s Kid podcast. I will share Pawanji's YouTube channel link in the description below. Please go and follow him. And please share this episode. Please like and drop a comment. Did you like the episode or not? And drop a like if you liked it. And if you love the work that we are doing, please subscribe to this channel. And support us on Patreon. Patreon supporters get access to every episode first. And then it goes to all the public platforms. Thank you so much for being a part of this episode. I'm your host, Sufyan, and I'll see you in the next one. Peace.